What's up? I'm back with my poetry, and today's poetry is very special because it is from 2017, when I was like very much into writing, because as I told you in my earlier videos, that writing is like a went out for me. So I used to write down my feelings, and whenever I read this poetry, this particular poetry, I go back in that time and relive that phase of my life. So I really wanted to share this with you guys. I hope you like it. So do comment and do let me know how you found it. So here it is. अब शायद भुला चुकी हूँ तुमको पूरी तरह मैं। यादों के वो कंकड़ अब पैरों में चुभते नहीं मेरे। रातों की वो अनगिनत ख्याल अब नींद नहीं तोड़ते मेरी। हवा का झोंका अब तुमसा महकता नहीं। हर आने जाने वाला रास्ता मुझको अब रोकता नहीं। आदतें थी कुछ जिन्हें बदलते बदलते वक्त लगा। खत थे कुछ जिन्हें जलाते जलाते सब्र लगा। तस्वीरें कमरे से हटाने में वक्त लगा। जहन से गुजरे वक्त के दाग मिटाने में वक्त लगा। अब सोचती हूँ तो चेहरा धुंधला जाता है नज़र में। दिलासा भी है कि अब तुम नहीं मेरी हर पहर में। पर कुछ किस्से हैं जो अब तक ख्वाबों को दोहराते हैं। पहली नज़र से आखिरी मुलाकात का सफ़र फिर करवाते हैं। फिर भी खुद को बोलती हूँ कम से कम झूठ यही अब शायद भुला चुकी हूँ तुमको पूरी तरह मैं। दिस वॉज इन अप्रैल 2017 व्हेन आई रोट दिस, एंड आई होप यू गाइज लाइक इट। डू कॉमेंट एंड टेल मी हाउ यू फाउंड इट, एंड डू लेट मी नो वॉट काइंड ऑफ पोइट्रीज यूड लाइक टू हियर, लाइक सैड और रोमांटिक और whatever. But I generally like I generally write romantic poetry. I don't write on social issues, but let's see, life is unpredictable. You never know what I write on next. So do leave your comments. I would love to know your feedback. See you guys. You guys are awesome. Mwah.